सावन या बरसात कहूँ या बादलों की मैं बात कहूँ, इस हरियाली के बारे में सुन रखा था बहुत कुछ। बूंदों का गिरना, ख्वाबों का मिलना या मौसम का बदलना, देखना था सब कुछ। पर आज़ादी का मिलना इतना आसान नहीं होता। अपनों के कैद से कोई अनजान नहीं होता। अम्मा पापा का पूरा रोग, कहते हैं ये कमबख्त बरसात ही बुलाता है हर रोग। पर इन्हें कौन समझाए ये यौवन का जोग। और इस जोग ने कब किसी की पाबंदी मानी थी। एक बार को शायद इसे हमारे बाबूजी की नाराज़गी भी आजमानी थी। कोशिश करती गई हजार, पर ना मन माना और ना हमारे घर की सरकार। अब बुद्धि से नाता छूटा था, क्योंकि बस एक मन सच्चा था और बाकी सब तो झूठा था। वैसे घर की छत से बरसात बड़ा सुहाना था। मन सपनों से सपने जोड़े जा रहा था। खैर, मेरे मन का ये रोग ज़रा पुराना था। अब मैंने भी मन की हर बात को माना था। और ये सावन इतना बुरा भी नहीं, यही तो बस दुनिया को समझाना था। पर अब तक मैंने सच्चाई को कहाँ जाना था। खैर, बरसात और बादलों की फौज हमारे इलाकों में भी आ चुकी थी। चारों ओर रंगीन मौसम और मिट्टी की सौंधी सौंधी खुशबू छा चुकी थी। पर इनसे दूरी रखने के लिए अम्मा मुझे 1000 बार चिढ़ा चुकी थी। पर हम अड़ियल घोड़ी, माफ़ कीजिएगा अड़ियल गधी को ये बात कहाँ समझनी थी। मेरा तो पूरा विरासत हमने हृदय को सौंप रखा था। अब तो बस उन्हीं की चलनी थी और हमें अपने मन की ही करनी थी। मन और हृदय मेरी सहेलियाँ दो। हमने भी कहा चलो भैया, जो हो रहा है होने दो। पर फिर क्या था, हम घर की दहलीज लांघ गए, या ये कहें माँ बाप की निगरानी से भाग गए। घर से कदम निकलते ही थोड़ी व्यथित तो थी, पर शायद उत्तेजना अधिक थी। घर से निकलने की, अपने कदमों से चलने की। बरसात तो बस जैसे मेरा स्वागत करने लगी। बूंदों की मखमली एहसास जैसे मन को धीरे धीरे भरने लगी। शीतल हवाओं ने कुछ अलग ही सुर छेड़ा था। डगमग डगमग चल रही थी। वो रास्ता ज़रा टेढ़ा था। इस नए सुर ने हर पुराने पन्ने को उधेड़ा था। दुपट्टा अपने ही धुन में मगन था। बावरा वह तो पहले से ही पागल था। ये नीला आकाश, ये ठंडी पुरवाई, सब कुछ हमें भा रहे थे। ऐसा लगता था जैसे पवन कोई राज की बात बता रही थी। हमने भी हर राज खोल दिया, अपने मन का हर बात बोल दिया, हर गलती सही तराजू में रख कर तौल दिया। फूल सी बूंदें मन को शीतल बना रही थी। चारों ओर से बस संगीत की धुन ही आ रही थी। हृदय तो बस खो गया था इस ठंडी मस्ती में। पर कहते हैं ना, आग सबसे पहले लगती है हसीन बस्ती में। ख्वाबों के टूटने का समय आ चला था। बादलों पर विश्वास करना भारी पड़ा था। अब इसने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया। ऐसा लग रहा था जैसे कोई शरबत नहीं, मैंने जहर का घूंट पिया। शीतल हवाएं प्रचंड रूप धारण कर चुकी थी। मखमली बूंदें अब मेरा चैन हरण कर चुकी थी। चारों ओर त्राही त्राही मच रही थी और सब बच गए। बस मैं बीच मझधार में फंस गई थी। मन में खुद को खोने का डर था। अब इस हृदय को समझ आ रहा था कि वो घर, वो रोक टोक ही बेहतर था। जिन्हें अपना बनाने चली थी उसने ही औकात दिखा दी। जिससे नाता जोड़ रही थी उसने ही मेरे मरने की हालात बना दी। अब बूंदों की मार से हमारा शरीर छल्ली हो चुका था। रक्त प्रवाह
जैसे रुकने को तैयार ना थी और मैं बहुत शक्की सी खड़ी थी। पर मेरी किस्मत इतनी भी बेकार ना थी। जिसका दामन कैद लगा था, आज उन्होंने सर्वशक्तिशाली सावन को ललकारा था, जिसे कोई कुछ ना कह पाया कभी। उसे मेरे पिता ने धुतकारा था। वो बादल नहीं, मेरे पिता सर्वशक्तिशाली हैं। आज मैंने ये बात स्वीकारा था। हाँ, उन्होंने मुझे भी फटकारा था, पर शायद ये डांट ही उस अंतहीन झील का एकमात्र किनारा था। बाबा की आंखें गुस्से से लाल थी, आत्मा तक सिहर चुकी थी इस भयंकर रूप से। पर शायद यह नियति की एक चाल थी। माँ रो रो के आंखें सुजा चुकी थी, पर पिताजी चुपचाप एक कोने में खड़े हमसे मुंह फेरे खड़े थे। आखिर बाप हैं, कैसे रोएं, इसी दुविधा में पड़े थे। अंत में हमारी सारी गलतियाँ माफ़ कर दी गई और एक वादा लिया गया, अगली बार नहीं करूँगी हद पार। आज भी दोहराती हूँ इसे बार बार। वैसे हर सावन बेईमान नहीं होता, और हाँ, हर भीगने वाला मुझसा नादान नहीं होता।